ठीक, ये अपना क्वेश्चन है भाई। एन ऑब्जेक्ट ऑफ मास 1 kg is taken to a height from surface of earth which is equal to 3 times radius of earth। h इक्वल टू क्या आया, 3 times radius of earth। द गेन इन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द ऑब्जेक्ट, लेट से यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी u1, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी u2, और जो शुरू में डिस्टेंस था r इक्वल टू क्या था, रेडियस ऑफ अर्थ। जो बाद में डिस्टेंस है r2, इसका वैल्यू किसके बराबर रहेगा, 4 टाइम्स रेडियस ऑफ अर्थ। ठीक, तो दोनों पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे तो u1 का वैल्यू क्या आएगा, g मास अपॉन r1, साइन क्या, माइनस u2 का वैल्यू माइनस g मास अपॉन रेडियस 2। तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू क्या, u2 माइनस u1 माइनस g मास अपॉन r2 माइनस g मास अपॉन r1। माइनस माइनस क्या हो गया दोनों में, प्लस आया माइनस g मास अपॉन r2 प्लस g मास अपॉन r1। g मास कॉमन कर दिए तो क्या बचा, -1 अपॉन r2 प्लस 1 अपॉन r1। r1 r2 दोनों का वैल्यू डाल देते हैं तो क्या आएगा, g मास अपॉन -1 अपॉन r2 का वैल्यू क्या, 4 टाइम्स रेडियस ऑफ अर्थ, प्लस r1 का वैल्यू सिंगल टाइम्स रेडियस ऑफ अर्थ। ये कितना आएगा, g मास r भी कॉमन कर दिए तो यहाँ क्या बचा, 1 -1 अपॉन 4। 1 -1 अपॉन 4 क्या हो गया, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी इक्वल टू 3/4 g मास अपॉन रेडियस ऑफ अर्थ। ये आ गया चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। इसमें r ही मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देते हैं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला आया वो क्या आया, 3/4 g मास अपॉन रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर इनटू रेडियस ऑफ अर्थ। g मास अपॉन रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर क्या हो जाता, स्मॉल g, क्या आता 3/4 स्मॉल g m इंटू रेडियस ऑफ अर्थ। अब सबका वैल्यू दिया हुआ है, 3/4 g का वैल्यू कितना लेने बोला है 10, मास कितना लेने बोला है 1, और r का वैल्यू कितना लेने बोला है 6400। 4 के टेबल में 6400 कितने बार में गया, 1600 बार में। 16 3 4800 इंटू क्या 10 तो कितना आया 48,000 जूल। अच्छा ये किलोमीटर में है तो एक 10 पावर 3 और है, ठीक, किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे तो एक 10 पावर 3 और आएगा। ठीक, तो यहाँ पे भी क्या रहेगा 10 पावर 3 और, क्योंकि रेडियस ऑफ अर्थ क्या है 6400 किलोमीटर, मतलब कि 6400 इंटू 10 पावर 3 मीटर। तो इसका वैल्यू कितना हो गया 48 इंटू 10 पावर 6 जूल। 10 पावर 6 मतलब क्या, मेगा, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू क्या आया 48 मेगा जूल।